बाज को पंछियों का राजा माना जाता है। जिस तरह जंगल पर राज करने वाला शेर जानवरों पर राज करता है, उसी तरह पंछियों पर राज करने वाला बाज को कहा जाता है। बाज पंछी का शिकार करने का तरीका बिल्कुल ही अलग है। ये जितना ही ऊपर उड़ती है उतना ही अपने शिकार पर गहरी नजर बनाए रहती है। बाज पक्षी जब एक बार उड़ान भर लेती है तो लगातार 8 घंटे तक उड़ती ही रहती है और यह 10,000 फीट की ऊंचाई तक लगातार उड़ सकती है। बाज पक्षी चालाक, बुद्धिमान और साहसी है और बाज पक्षी का शिकार करने का तरीका इतना खतरनाक है कि इसे भयंकर शिकारी पक्षी भी कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका को स्वतंत्रता मिलने के बाद वहां का राष्ट्रीय पक्षी बाज को घोषित कर दिया गया था।